तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आज का वीडियो टॉपिक है तुम लोग साउंड फनी मेम इफेक्ट्स कहाँ से डाउनलोड करोगे। तो गाइज तुम लोग को चलो दिखा देता हूँ किस तरह का। तो गाइज इस तरह का फनी इफेक्ट तुम लोग कहाँ से डाउनलोड करोगे, वो भी फ्री, कॉपीराइट फ्री। तो गाइज वीडियो को ज़्यादा वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और अगर तुम लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइज चलो वीडियो को लेट नहीं करते शुरू करते। तो गाइज तुम लोग को पहले या गूगल पर चले जाना है। तो गाइज गूगल पर जाने के बाद गाइज तुम लोगों को यहाँ पर सर्च ऑप्शन पर क्लिक करना, वहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइज तुम लोगों को यहाँ पर माइन स्टैंड सर्च करना होगा, इस तरह से माइन स्टैंड सर्च करने के बाद यहाँ पर इंटर कर देना। गाइज इंटर कर देने के बाद कुछ समय बाद तुम लोगों को इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। सो उसके बाद गाइज तुम लोगों को यहाँ पर पहले जो ऑप्शन आ गया ना, वहाँ पर क्लिक कर लेना। वहाँ पर क्लिक करने के बाद कुछ समय बाद तुम लोगों को और जो फनी मेम्स साउंड इफेक्ट है ना, वो सभी आ जाएगा। तो हेलो एवरीवन, तुम लोग देख सकते हो मेरा वो जो मैं चाहता था फनी मेम साउंड इफेक्ट, वो सभी चला गया है। दिखा देता हूँ इस तरह से। तो गाइस तुम लोग किस तरह से डाउनलोड करोगे, पहले इसको क्लिक कर लेना पहले। उसके बाद गाइज तो गाइज यहाँ पर डाउनलोड MP3 पर क्लिक कर लेना पहले। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइज तुम लोगों को यहाँ डाउनलोड अगेन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद गाइज हमारा जो मीम साउंड है वो हमारा ऊपर पर डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर क्लिक कर लेना फिर से इस तरह से। तो गाइज हमारा जो मीम्स है वो हमारा डाउनलोड हो रहा है। तो गाइज आप लोगों को जितना भी यहाँ पर मीम साउंड इफेक्ट जरूर रहता है, आपकी खुद की अकॉर्डिंग से यहाँ पे डाउनलोड कर लेना और आपका वीडियो बनाना। तो गाइज इस डाउनलोड करने के बाद ये जो मेम्स इफेक्ट है कहाँ पर मिलेगा, तो गाइज तो यहाँ से बाहर चले जाना। उसके बाद गाइज यहाँ से आपका फाइल पर चले जाना। फाइल पर जाने के बाद गाइज यहाँ पर ये जो ऑडियो है यहाँ पर क्लिक कर लेना। यहाँ से गाइज देख सकते हो हम जो एनिमी इफेक्ट डाउनलोड किया है वो यहाँ पर शो हो रहा है। सो गाइज देखो, सुना के दिखा देता हूँ। इस तरह से यहाँ पर क्लिक कर लेना। सो गाइज आप लोग तो हेलो एवरीवन, आप लोग को अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और आज का वीडियो यहाँ पर इन करते हैं। नेक्स्ट वीडियो पर चलो मिलते हैं, बाय।